Hello everyone, today I'll discuss chapter 4, materials, metals and non-metals of class 8, and it is again going to be based on NCERT. So this is the first part of this video, and in this first part I'm going to discuss the physical properties of metals and non-metals. So let's start with the chapter materials, metals and non-metals. So the first term that is coming in this chapter is your materials. There are variety of materials found in the nature, and the materials which are found in nature are called the natural materials, and the materials which are made by the man are called the man-made. But in this chapter we are going to discuss the materials which are found in nature. The materials which are found in nature can be categorized into two categories. The first one is a metal and second is the non-metals. So in this chapter we are going to discuss about all materials which are found in nature. It means metals and non-metals. So the most important question is there, how can you distinguish between metals and non-metals? It means a material is given, how can you identify the given material is your metal or non-metals? So metals and non-metals can be distinguished on the basis of their physical and chemical property. So let's understand it. Like here a material is given to you. How you come to know the given material is your metal and non-metals? For this we should know the physical properties of metals and non-metals and their chemical properties. It means by looking at the physical and chemical properties of this given material, you can identify the given material is whether metal or non-metal. So let's move. So first of all, I want to tell you what is the meaning of physical property. Physical property is any characteristic of a material that can be observed or measured without changing its chemical composition. It means किसी भी material को उसको देखने से what you identify, what characteristics you observe, on the basis that you can even identify the given material is your metal or non-metal. For example, by looking at the color, hardness, length, mass, boiling and melting point, और इसी तरह से there are other different physical properties are also available that helps to distinguish the given material is your metal or non-metal. Second thing that we use is the chemical properties. Chemical property or characteristics of a substance that is observed during a reaction, in which the chemical composition or identity of substance is changed. In term, we can say कि कोई भी given material वो किस तरह से दूसरे substance का react कर रहा है. These are called the chemical properties. On the basis that you will distinguish the given material is metal or non-metal. In this chemical properties, generally the chemical composition of that given materials can be changed. So in this video we will just focus on the physical properties of metals and non-metals. The chemical property will be discussed in the next part of this video. So moving to the first physical property, that is malleability. Malleability is a property by which materials can be beaten into thin sheets. As you can see the figure of aluminium foil. In this aluminium foil, the aluminium material is beaten in the form of thin sheets. This property is called malleability. So now we are using this malleability property to distinguish between metals and non-metals. As the malleability property, we are using the example of aluminium foil, and we know aluminium is a metal. So we easily come to know that metals having the property of malleability. It means the given materials if having the property of malleability, it means the given material is your metals. As you can see the diagram of gold and silver jewelry, and gold and silver are your metals, and you know we can change into any desired shape. That is just because of this malleability property. Whatever the materials available for us, में से जो metals होते हैं, out of all those metals, gold and जो silver है, that are the most malleable metals. The other side, अगर हम non-metals की बात करें, तो non-metals के पास ये property नहीं होती. It means non-metals are
नॉट मेलिएबल. द रीज़न दैट कि नॉन मेटल्स बहुत ज़्यादा ब्रिटल एंड सॉफ्ट होते हैं. एंड यू नो कोई भी चीज़ अगर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड ब्रिटल्स है एंड यू आर गोइंग टू बीट, तो वो इट विल कन्वर्ट इंटू पाउडर फॉर्म. इट विल नेवर कन्वर्ट इंटू थिन शीट्स. दिस इज़ द रीज़न नॉन मेटल्स आर नॉट मेलिएबल. इट मीन्स द मेलिएबिलिटी प्रॉपर्टी से यूजली कम टू नो कौन सा गिवन मटीरियल मेटल है कि नॉन मेटल है. एज मेटल हैव द प्रॉपर्टी ऑफ मेलिएबिलिटी एंड नॉन मेटल्स आर नॉन मेलिएबल. लेट्स टेक एन एग्जाम्पल हेयर, लाइक द पेंसिल लिड. आप पेंसिल यूज़ करते हो, उसकी जो लेड होती है दैट इज़ एक्चुअली मेड अप ऑफ ग्रेफाइट. और यू हैव सीन कि उसको हल्का सा प्रेशर डाला जाए तो वो लेड है दैट कैन बी क्रश्ड ईजली. द रीज़न दैट द ग्रेफाइट इज़ योर नॉन मेटल एंड इट इज़ नॉट हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ मेलेबिलिटी. अदर एग्जाम्पल यू कैन टेक द नॉन मेटल ऑफ सल्फर एंड फॉस्फोरस. दे आर अवेलेबल इन पाउडर फॉर्म. और जो चीज़ ऑलरेडी पाउडर फॉर्म में, इज़ इट पॉसिबल टू कन्वर्ट दैम इन टू अ थिंग शीट्स बाय द प्रॉपर्टी ऑफ मेलेबिलिटी. सो हेयर वी कन्फर्म दैट नॉन मेटल्स आर नॉन मेलिएबल. नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी इज डक्टिलिटी. ऑन द बेसिस दैट मेटल्स एंड नॉन मेटल्स कैन बी डिस्टिंग्विश. सो वट इज डक्टिलिटी? द प्रॉपर्टी बाय विच मटीरियल्स कैन बी ड्रॉन इन टू वायर्स. यानी वो प्रॉपर्टी जिसमें हम मटीरियल्स को वायर्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, दैट इज़ कॉल्ड डक्टिलिटी. एज यू कैन सी हेयर द कॉपर वायर. दिस कॉपर वायर इज मेड बिकॉज दिस मटीरियल दैट वी आर यूजिंग द कॉपर इज हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ डक्टिलिटी. दैट्स वाई द कॉपर इज कैन बी कन्वर्टेड इन टू कॉपर वायर. एंड वी नो कॉपर इज एन एग्जाम्पल ऑफ मेटल्स. इट मीन्स मेटल हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ डक्टिलिटी. दिस अ रीज़न द मेटल्स लाइक एल्यूमिनियम एंड कॉपर दैट आर बेसिकली यूज फॉर मेकिंग द वायर्स विच आर यूज इन द इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस एज दे आर डक्टाइल मेटल्स. बट इन साइंस दे आर ऑलवेज एक्सेप्शंस आर अवेलेबल. मेटल हैव द प्रॉपर्टी ऑफ डक्टिलिटी बट ऑल द मेटल्स आर नॉट डक्टाइल्स. लाइक यू कैन सी जिंक, आर्सेनिक एंड एंटीमनी. दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ मेटल्स बट दीज आर नॉन डक्टाइल्स. इट मीन्स वी कैन से दीज आर द एक्सेप्शंस विच आर नॉट हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ डक्टिलिटी. वेयरस ऑन द अदर साइड नॉन मेटल्स आर नॉट डक्टाइल्स. इट मीन्स जो नॉन मेटल्स होते हैं उनको कभी भी वायर की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता. बिकॉज वी नो सल्फर एंड फॉस्फोरस आर इन द पाउडर फॉर्म एंड दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ नॉन मेटल्स. तो पाउडर फॉर्म को भी कभी भी वायर्स की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता. सो हेयर वी इजली कम टू नो द नॉन मेटल्स आर नॉन डक्टाइल. तो इज द सेकेंड प्रॉपर्टी ऑन द बेसिस दैट मेटल्स एंड नॉन मेटल्स कैन बी डिस्टिंग्विश. नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टीज कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. इट मीन्स द प्रॉपर्टी बाय विच मटीरियल्स अलाउ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी टू पास थ्रू देम. यानी वो मटीरियल जिसमें से हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी इजली पास हो जाती है, दिस इज़ कॉल्ड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. एंड वी कैन यूज दिस प्रॉपर्टी ऑल्सो फॉर डिस्टिंग्विश बिटवीन मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. एज इन द सेकेंड प्रॉपर्टी दैट वी डिस्कस कि डक्टिलिटी के लिए वो प्रॉपर्टी जिसमें हम वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं. एंड देयर वी हैव सीन कि जो मेटल्स होते हैं उनको वायर की फॉर्म में इजली कन्वर्ट किया जा सकता है. इट मीन्स जो मेटल्स होते हैं जो वायर्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो दे आर द गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. इट मीन्स मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस प्रॉपर्टी गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी दे आर यूज फॉर मेकिंग इलेक्ट्रिकल वायर्स. इन योर हाउसेज यू हैव सीन कि जितनी वायर्स होती हैं वो कॉपर या एल्यूमिनियम की बनी होती हैं एंड दीज आर दी मेटल्स एंड यूटेंसिल्स. जैसे कि आपने घरों में देखा होगा एल्यूमिनियम के यूटेंसिल्स होते हैं बिकॉज दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट. दैट्स वाई यू आर एबल टू कुक फूड इन दीज यूटेंसिल्स. अगर इनके पास ये प्रॉपर्टी नहीं होती देन यू आर नॉट एबल टू कुक एनी फूड. सो ऑन द प्रॉपर्टी ऑफ गुड कंडक्टर्स द मेटल्स बेसिकली हमारे इलेक्ट्रिकल वायर्स और यूटेंसिल्स को बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं. ऑन द अदर साइड नॉन मेटल्स आर नॉट गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. दैट्स वाई नॉन मेटल्स आर कॉल्ड पुअर कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी. बट हेयर इज ऑल्सो एन एक्सेप्शन कि ग्रेफाइट एक तरह का नॉन मेटल है बट इट इज़ अ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी सोनरस. इट मीन्स द प्रॉपर्टी ऑफ मटीरियल विच प्रोड्यूस साउंड ऑन हीटिंग. यानी किसी भी चीज़ के ऊपर आप हीट करते हो तो वो साउंड प्रोड्यूस करती है, दैट प्रॉपर्टी इज कॉल्ड सोनरस. एज यू कैन सी योर ज्योमेट्री बॉक्स.
दैट इज एक्चुअली मेड अप ऑफ आयरन. यू हैव सीन कि जब आप उसे मैग्नेट उस पर लगा अटैच करते हो, मैग्नेट इज गोइंग टू स्टिक. इट मीन्स योर ज्योमेट्री इज मेड अप ऑफ आयरन. एंड वी आर गोइंग टू हिट ज्योमेट्री बॉक्स इज प्रोड्यूसिंग साउंड. तो दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड सोनरस. एंड वी नो आयरन इज एग्जाम्पल ऑफ मेटल्स. सो मेटल हैव द प्रॉपर्टी ऑफ सोनरस. एंड दिस इज अ रीजन वेन यू गो टू टेम्पल यू हैव सीन द बेल्स देयर. ठीक है, और बेल्स को जैसे हम हीट करते हैं इट प्रोड्यूस अ वेरी मेलोडियस साउंड. इन बेल्स को बनाने के लिए हम कौन सा मटेरियल बेसिकली यूज करते हैं? द मेटल्स. द रीजन दैट मेटल्स के पास सोनरस प्रॉपर्टी है. इसी रीजन से जो बेल्स होती हैं दे आर मेडअप ऑफ मेटल्स. बट ऑन द अदर साइड नॉन मेटल्स आर नॉन सोनरस. वो कभी भी हिट करने पे साउंड प्रोड्यूस नहीं करेंगे. फॉर एग्जाम्पल फॉस्फोरस. फॉस्फोरस इन द पाउडर फॉर्म. आप उस पर स्ट्राइक करते रहो, इट विल नेवर प्रोड्यूस एनी साउंड. दैट्स वाई द नॉन मेटल्स आर योर नॉन सोनरस. नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज हार्डनेस एंड सॉफ्टनेस. ठीक है, आपकी कोई भी गिवन मटीरियल वो हार्ड है सॉफ्ट है, बाय टचिंग बाय लुकिंग एट दैट मटीरियल यू कैन यूज दिस प्रॉपर्टी ऑल्सो कि वो मेटल होगा कि नॉन मेटल होगा. मोस्ट ऑफ द मेटल्स आर हार्ड. जैसे कि आपने देखा आयरन, आयरन के जो ऑब्जेक्ट्स बने होते हैं दे आर वेरी हार्ड. दिस मीन्स द मेटल हैव द प्रॉपर्टी ऑफ हार्डनेस. वेयर एज नॉन मेटल्स आर सॉफ्ट. यू कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ ग्रेफाइट जो आपकी पेंसिल लेड बनाने के लिए यूज होती है. यू हैव सीन हल्का सा उस पर प्रेशर या डाला जाए तो इट इज़ गोइंग टू कन्वर्ट इन टू पाउडर फॉर्म. इट मीन्स नॉन मेटल्स आर सॉफ्ट. तो यू कैन यूज दिस प्रॉपर्टी ऑल्सो फॉर डिस्टिंग्विशिंग बिटवीन मेटल्स एंड नॉन मेटल्स. नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी इज लस्ट्रस. लस्ट्रस मीन्स द प्रॉपर्टी बाय विच मटीरियल शाइन. यानी अगर कोई ऑब्जेक्ट शाइनी है दैट मीन्स इट हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ लस्ट्रस. एंड वी हैव सीन इन सराउंडिंग आयरन एल्युमिनियम शीट दे यूजली हैव अ शाइनी अपियरेंस. इट मीन्स द मोस्ट ऑफ द मेटल्स आर हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ लस्ट्रस. वेयर एज नॉन मेटल्स आर नॉन लस्ट्रस. अगर मेटल्स हमारे लस्ट्रस है तो नॉन मेटल्स आर नॉन लस्ट्रस. द रीजन कुड बी दैट एज नॉन मेटल्स आर जनरली इन फॉर्म ऑफ पाउडर एंड गैशियस फॉर्म. एज वी डिस्कस द एग्जाम्पल ऑफ फॉस्फोरस दैट इज इन अ पाउडर फॉर्म. सो देयर सर्फेसिस कैन नॉट बी पॉलिश. क्योंकि हम इजिली किसी भी सॉलिड सर्फेस को पॉलिश करके वी गेन विद अ शाइनी अपियरेंस. बट द थिंग इज दैट जब कोई नॉन मेटल ऑलरेडी पाउडर या गैशियस फॉर्म में है देन इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू पॉलिश देयर सर्फेसिस. दैट्स वाई द नॉन मेटल्स आर नॉन लस्ट्रस. दे डू नॉट हैविंग एनी लस्ट्रस प्रॉपर्टी. बट साइंस इज एज फुल ऑफ एक्सेप्शंस. तो हेयर इज ऑल्सो एन एक्सेप्शन दैट कार्बन इज अ नॉन मेटल बट इट हैविंग द प्रॉपर्टी ऑफ लस्ट्रस. एज यू आर सीइंग कोल उसके अंदर थोड़ा सा ब्लैक शाइनी अपियरेंस होता है. सो दिस इज अ एक्सेप्शन इन द लिस्ट ऑफ ऑल द नॉन मेटल्स. नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी दैट वी विल डिस्कस अबाउट स्टेट. एंड वी नो दे आर बेसिकली थ्री स्टेट्स ऑफ मेटल: सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. नाउ कम टू नो कि मेटल्स और नॉन मेटल्स में कौन से स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं जिसके बेसिस वी कैन डिस्टिंग्विश विच वन आर द मेटल एंड विच वन आर द नॉन मेटल. सो मोस्ट ऑफ द मेटल्स आर सॉलिड. एज वी हैव सीन आयरन, एल्युमिनियम, कॉपर, जिंक. वी हैव सीन दिस एलिमेंट्स इन अ सॉलिड फॉर्म. सो हेयर वी कैन सी द मोस्ट ऑफ द मेटल्स आर यूजली इन दिस सॉलिड फॉर्म एट देयर रूम टेम्परेचर. बट हेयर इज ऑल्सो एक्सेप्शन. All the metals which are generally solid in state, but mercury is a metal, but it is in the liquid state. ठीक है, जो हमने example देखा होगा you can see in the thermometer. Thermometer we are using a metal that is mercury and we see mercury in a liquid state. And the reason of using mercury in thermometer is that metals are good conductors of heat and electricity. So due to the body heat, this mercury level can rise and you can find out the exact temperature of your body. Whereas non-metals exist in all the three states. It means solid, liquid and gaseous, non-metal. Tino states mein hum dekhne ko milenge. Let's see an example like carbon, sulfur, phosphorus. These are the non-metals, but they are occurring in the solid state. On other side, bromine is a non-metal but that exists usually in the liquid state at the room temperature. Nitrogen and oxygen, as we know, the most important blanket of air is in our surrounding. In air, lot of gases are present. We know the names of nitrogen and oxygen and these are the non-metals. So nitrogen and oxygen are the non-metal which exist in the gaseous state.
Next, physical properties, melting and boiling point. So most of the metals जो होते हैं, they have usually high melting and boiling point. The thing is that because they exist in solid state, और solid state में we know the particles are very compact, tightly packed. So in that case, जो boiling and melting point होता है बहुत high होता है. But here are also some exceptions like sodium, potassium, mercury. As we know, mercury is a liquid state. So as compared to other metal, definitely इसका जो melting and boiling point होगा वो इतना high नहीं होगा. That's why the sodium, potassium, mercury have low melting and boiling point. तो ये exceptions हो गए यहाँ पर हमारे. Whereas non-metals usually have low melting and boiling point. Now here's the list of some metals and non-metals that we have discussed. So let's see. Iron, copper, aluminium, zinc, gold and silver that we usually see in our nature, these are usually metals. Whereas nitrogen, oxygen, phosphorus, sulfur, carbon that we see are basically the non-metals that we are very much familiar in our surrounding. So these are the list of metals and non-metals that we usually see in our surrounding. Thanks for watching. In the next part of video, we are going to discuss the chemical properties of the metals and non-metals. So if you are having doubt, you can comment below.